जंगल में अचानक आंधी तूफान आने लगता है और चिड़िया अपने बच्चों के लिए खाना लाने दूर गई होती है। तभी बारिश शुरू हो जाती है और उसके बच्चे घोंसले में भीगने लगते हैं। घोंसला टूट जाता है और बच्चे नीचे गिरने लगते हैं। उसी समय एक बिल्ली उन बच्चों को नीचे गिरते हुए देख लेती है। वह उस चिड़िया के बच्चे को थोड़ी देर के लिए अपने पास रख लेती है। जब उसकी मम्मी वापस आती है तो बिल्ली प्यार से उस बच्चे को उसकी मम्मी को लौटा देती है, जिससे वे दोनों बहुत खुश हो जाते हैं।